एक जंगल के पास एक छोटा सा गांव था। वही रहता था एक शरारती बंदर और एक अकेला सा कुत्ता। एक दिन बंदर पेड़ से गिरते गिरते बच गया और कुत्ते ने झट से उसकी जान बचा ली। उस दिन से दोनों की दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि जहां बंदर जाता, कुत्ता उसके पीछे पीछे। कभी बंदर उसके लिए फल लाता तो कभी कुत्ता उसे खतरे से बचाता। लोग कहते थे, ऐसी सच्ची दोस्ती आजकल किस्मत वालों को ही मिलती है। और बंदर कुत्ते की ये जोड़ी पूरे गांव की जान बन गई।